ये कोट कितने मिलता है जी? क्यों? ये देख रहा हूँ कोट पहनने वाले को इज्जत ज्यादा मिल रही है, मैं भी पहनूंगा। ऐसा है, ये इंडिया का ब्लेजर है ना? सबको नहीं मिलता है, हमारे जैसे कुछ चैंपियंस को मिलता है। वही चैंपियन मिल्खा सिंह हाजिर हो। क्या है? चोर दलित साले चोरी कर रहा है? ओ नहीं जी, मैं तो सिर्फ पहन के देख रहा था। इंडिया का कोट पाना है, इसको हराना पड़ेगा। हराएगा शेर सिंह राणा को, बोल हराएगा शेर सिंह राणा को। ओहो, मिल्खा सिंह कौन है? जी मैं हूँ जी।